जिंदगी की तलाश में। देखिए मछली फ्राई कर रहे हैं। ये नदी का मछली है, इसको देखिए फ्राई किए हुए एकदम पूरा मस्त, एकदम खाने में बहुत अच्छा लगेगा। देखिए भी फ्राई कर रहे हैं, देखो इधर फ्राई करके रखे हुए हैं। देखिए देख सकते हैं मछली। मुर्गा भी बना रहे हैं तो हाँ लमसम है, हो ही गया है, 1-2 मिनट और।